माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त जी। देखें जी, ये दरख्त बहुत प्यारा। मौसम बहार का, बहार बनाई हुई है इसने घर के सामने एक। ये जिस घर के सामने लगा हो ना, उस घर का चानन ही कुछ और होता है। ठीक है, और ये मुझे दरख्त बहुत पसंद है। इसका नाम बताएं कमेंट में। ठीक है, क्या नाम है? ये यूके में बहुत ज़्यादा होता है ये दरख्त। ठीक है, और ये दरख्त बहुत बड़ा भी होता है। ये छोटा है, अभी बचा है ये दरख्त, लेकिन इसके बहुत बड़े बड़े दरख्त भी होते हैं इसके। और उसके सामने है जी कुर्दिश बार्बर मेरा, जो कि मुस्तफ़ा का बार्बर है, मेरा भी बार्बर है। और ये देखें मेरी गाड़ी खड़ी हुई है रेड कलर। और उसके साथ ही ये फैक्ट्री है जी, जिसमें जहाज़ के बना करते थे पुर्जे वगैरह। अभी जहाज़ के पुर्जे वगैरह नहीं बनते इधर, अभी एक वेयर हाउस वगैरह हो गए। ठीक है, तो निकला था बाहर, तो मैंने कहा चलो आपको थोड़ा सा नज़ारा करा लूँ ना, क्योंकि आप लोग अटैच रहेंगे, मैं अटैच रहूँगा आपके, तो ठीक बात चलती रहेगी ना, समझा करें ना। ये देख लें जी, दरख्त का नज़ारा कर लें फिर एक दफ़ा।